हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। सभी कैसे हैं? आई होप सबके अच्छे और मैं भी एकदम से बिंदास हूँ। तो गाइस, आज का जो वीडियो है उसका तो आप लोग थंबनेल देख के आप लोगों को समझ में आ ही गया होगा। और कल बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो आने वाला है, उसके ऊपर बहुत कमेंट आया है, या ज़्यादा से ज़्यादा इस टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाने के लिए मेरे पास कमेंट आया है। तो मैं तो कल पोस्ट करूँगी, आप लोग सब देख लेना, ठीक है? तो आज का जो वीडियो है वो है क्या, थंबनेल देख के देख लो फिर समझ लो क्या है वीडियो। जी हाँ, आज भी स्विचिंग चैलेंज के ऊपर एक वीडियो बनाएंगे हम। तो इसके लिए हमने क्या लिया है ये देखिए, ये ले लिया मैंने, ठीक है? चलिए। एक होते होते रह गया। दो। दो हुआ है सिर्फ। नहीं हो रहा है यार। दो होके रुक जाएगा। थ्री। नहीं हुआ। इधर से, इधर से ही करेंगे। और नहीं होगा शायद। तो गाइस, आज हम थ्री तो कर पाए। तो आज का ये छोटा सा वीडियो आप लोगों को कैसा लगा, आप लोग कमेंट पे जरूर बताइएगा। और कल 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 आ रहा है एक धमाकेदार वीडियो। तो चलिए, आज के लिए इतना ही। मिलता है कल कोई नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय।